अगर दिमाग होता ना तो आवाज आती। अरे डॉक्टर साहब, हमारे लड़के का दिमाग काम नहीं कर रहा बिल्कुल। अरे तो हाथ पैर काट लिए इसके किसी ने। अरे ये क्या कह रहे हो? मेरा मतलब है हाथ पैर है तो काम ले ले बेटे, हम भी तो ले रहे हैं देख। अरे डॉक्टर साहब, वो मरीज के अल्ट्रासाउंड में गुर्दे में पथरी आई है, क्या करें? अरे तो इसमें पूछने वाली बात कौन सी, गुर्दा निकाल दो। अरे गुर्दा क्यों निकालना है? गुर्दे से पथरी निकालो ना। बहुत बढ़िया भाई, गुर्दा छोड़ दे ताकि उसमें दोबारा से पथरी पड़ जाए। बेटे ऐसे ही डॉक्टर नहीं बन गए हम। तुम अपने बच्चे की परेशानी बताओ। अरे डॉक्टर साहब, जो भी शाम को पढ़ता है सुबह को भूल जाता है। कांग्रेचुलेशन। क्यों? डॉक्टर बनेगा ये। मेरी तरफ ऐसे क्या घूर रहा हूँ, मुझे तो बहुत पुरानी बातें याद है। पुरानी छोड़ो, तुम इतना ही बता दो कि आदमी के शरीर में कितनी हड्डी होती है। ना भाई, मैंने ऐसे कभी बंदा ना छील के नहीं देखा। अरे पागल डॉक्टर, वो किताब में लिखा होता है। अच्छा, वो वाली किताब फाड़ दी होगी मेरी। बच्चे बहुत शैतान है हमारे घर के। मारा